देशवासियों नमस्कार। मैं अगली वीडियो आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। जो सूखी खांसी होती है, बहुत से मनुष्य बहुत परेशान रहते हैं और उनको सूखी खांसी हो जाती है। गोली खाते हैं, दवाई लेते हैं, ठीक नहीं होती। इसलिए आपको मैं एक नुस्खा बता रहा हूँ, वो आप करिए। सूखी खांसी के लिए प्रयोग और मलगम के लिए 100 ग्राम लौंग, 50 ग्राम काली मिर्च, इन दोनों को पीस लें और शहद शहद से सुबह बिना खाए और रात को सोते समय सेवन करने से सूखी खांसी और मलगम समाप्त हो जाएगा। उस दिन प्रयोग करें। धन्यवाद। और जो वीडियो है इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।